सो हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये एक रेडमी का ओरिजिनल डिस्प्ले। तो ये देखिए, ये सेट रिमूव डिस्प्ले है। तो आप लोगों को ये बढ़िया रेट में मिल जाएगा फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को किसी को चाहिए तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसी तरह का ओरिजिनल डिस्प्ले जो है मेरे पास बहुत सारे होते हैं, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आप लोग मुझसे ले सकते हैं। ओरिजिनल बैटरी और कॉम्बो सारा चीज़ आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट करिए और आप लोगों को मिल जाएगा। कमेंट में मेरे से बात कीजिए। और फ्रेंड्स, आज मेरा बर्थडे है, तो आप मुझे हैप्पी बर्थडे विश भी कर सकते हैं। सो कमेंट में प्लीज़। सो बाय बाय फ्रेंड्स।